अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं स्मार्ट हेल्थ विद डॉक्टर अदनान, जहां हम आपको फराहम करते हैं आसान इन्फॉर्मेशन बहुत ही आसान अल्फाज में। आज हम बात करने वाले हैं खांसी, मगर कौन सी खांसी और इस खांसी का इलाज क्या है। खांसी, अब खांसी कितने किस्म की होती है? खुश्क खांसी, वेट कफ, प्रोडक्टिव कफ, एलर्जिक कफ, एस्थमेटिक कफ यानी कि दमे वाली खांसी, गर्ड, पोस्ट वायरल कफ, डेंजरस कफ। इसीलिए याद रखो दोस्तों, हर खांसी इन्फेक्शन नहीं होता और हर इन्फेक्शन सिरप नहीं मांगता।